छोटी छी प्यारी छी नन्ही छी बच्ची हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त दीपिका फ्रॉम उत्तराखंड। कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। तो मैं आज एक यूनिक सा चैलेंज लेके आई हूँ। इट इज़ अ रिक्वेस्टेड वीडियो। लाइव में किन्हीं ने मुझसे कहा था अपनी नोज़ होल्ड कीजिए और उसके बाद टॉक कीजिए। तो मैंने कहा क्यों ना इसे एक वीडियो का रूप दे दिया जाए और एक वीडियो, स्मॉल सी वीडियो बनाई जाए। अच्छा लगा मुझे। बचपन में हम सब लोग ऐसा बहुत करते थे। फ्रेंड्स आपस में एक दूसरे की नाक नोज़ को होल्ड करते थे और फिर एक दूसरे से बोला करते थे। फनी चैलेंज है, बच्चों के लिए बहुत बढ़िया चैलेंज है। बच्चे इस तरीके से अगर बच्चों से बोलो तो बहुत अच्छा लगता है। तो ये सब मैं फिर से रिपीट करने वाली हूँ अपनी नोज़ को होल्ड करके। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त दीपिका फ्रॉम उत्तराखंड। कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। तो मैं आज लेके आई हूँ न्यू ट्राई चैलेंज, नेज़ल चैलेंज। प्लीज एंजॉय कीजिए। तो मैं आपसे आज बहुत सी बातें करने जा रही हूँ। अब आप पहचानिएगा कि आपको मेरी बातें समझ में आती है या नहीं आती है। जब हमें जुकाम होता है, कोल्ड होता है तो हमारी नाक बंद हो जाती है, तो ऐसी दवा जाती है ना हमारी नोज से। तो आज मैं अपनी नोज को ना होल्ड करके आपसे ऐसे ही बातें करने जा रही हूँ। तो आप इंजॉय कीजिए। और जिनकी छोटी छोटी बेबीज है ना, उनको तो बहुत ही अच्छी लगती है ऐसी आवाज़। जिनके छोटे छोटे बेबी होते हैं ना, उनको तो बड़ा मजा आता है। अगर उन बच्चों के साथ ऐसी बातें करो ना, तो बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं, बहुत खुश होते हैं। और जब हम स्कूल में जाते थे तो हम एक दूसरे के साथ ऐसी बातें करते थे, एक दूसरे की नोज को होल्ड कर देते थे, खूब जोर से दबाते थे और फिर एक दूसरे से ऐसी ही बातें करा करते थे। तो आप लोग भी ना, जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं, वो ऐसी ही बातें करा कीजिए। देखिए बच्चे कितने खुश होते हैं, कितने खिलखिला के हंसते हैं और इंजॉय करते हैं। आप लोग भी मेरी बातें सुनिए और इंजॉय कीजिए। अब मैं सोच रही हूँ ऐसे ही मैं आज अपना इंट्रो देती हूँ इन एजुकेशन के बारे में और अपने बारे में। माय नेम इज दीपिका पांडे पंत। मायके से मैं पांडे हूँ और शादी के बाद पंत, तो मैं लिखती हूँ दीपिका पांडे पंत। आई हैव डन MA in इकोनॉमिक्स एंड हिंदी। आई एम डबल एम, मतलब मैंने डबल MA करा है, इकोनॉमिक्स में भी कर रखा है और हिंदी में भी कर रखा है। हिंदी में मैंने बाद में करा। एज ए इंडक्शन कोर्स आई डी फैशन डिजाइनिंग, BEd, NTD एंड MAd। मैंने 3 साल जॉब भी करी है एज ए गेस्ट टीचर। उसके बाद मैंने जॉब छोड़ दी थी क्योंकि मेरी बेटी हिमाद्री बहुत छोटी थी और उसके बाद मेरी मतलब आसपास मेरी जॉब नहीं लग पाई। नंबर भी आया तो पिथौरागढ़ आया, इस वजह से फिर मैंने जॉब छोड़ दी। अब मैं गवर्नमेंट जॉब के लिए ट्राई कर रही हूँ और इस बीच मैंने यूट्यूब ज्वाइन करा और मेरे 3 चैनल है। रामनगर दीपिकाज फैमिली, मेरा उत्तराखंड DP एंड टेक विद दीपिका। अगर उन लोग सबने मेरे चैनल ज्वाइन नहीं करे हैं और जो मेरे चैनल में आते हैं, प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मैं YouTube में थोड़ा लक आजमा रही हूँ, देखती हूँ सक्सेस मिलती है या नहीं मिलती है। ट्राई अगेन एंड ट्राई अगेन। मेरे जो हस्बैंड है वो बिजनेसमैन है, हमारे स्टूडेंट क्रशर है। मेरी दो छोटी छोटी निक्के निक्के बच्चे थे, निक्कू दे टिक्कू नो। गर्ल दे हिमाद्री, गर्ल 7 ईयर ओल्ड, हिमाद्री इज 4 ईयर ओल्ड। दोनों स्कूल जाते हैं, गर्ल 2nd में है एंड हिमाद्री नर्सरी में है। तो और मैं आपसे क्या बात करूं, आप सबको पता है मेरे व्लॉग देख के मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ। मेरे पापा नहीं है, मेरी मम्मी है जो बीमार है, उन्हें लंग्स इन्फेक्शन है। आजकल वो मेरी छोटी सिस्टर के पास गई है जो कि एक डॉक्टर है, उसने UPSC क्लियर करा है, वो इस समय CMO है। और यहाँ पर आपको पता है मेरी जेठ जी, मेरी नंद, मेरे सास ससुर। तो इतना इनफ रहेगा इस वीडियो के लिए। तो फिर मिलती हूँ मैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार एंड बाय बाय। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? कुछ अजीब सी आवाज़ लग रही थी ना, समझ में तो आ गया होगा ना कि मैं क्या बोल रही हूँ। अगर आ गया है तो बताइएगा कि समझ में आ गया। तो फिर मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार एंड बाय बाय।